ये है फ्रेंड्स हमारे सामने TVS Ntorq 125 सीसी में, जिसका रेस XP वाला वेरिएंट है ये, और इसमें iX स्मार्ट की कनेक्टिविटी भी दी गई है। तो फ्रेंड्स आज हम इसका एग्जॉस्ट साउंड आपको सुनाने वाले हैं, तो आप लोग वीडियो बने रहें। तो ये था स्कूटी का एग्जॉस्ट साउंड जो आप लोगों ने सुना। हाजीपुर में इसके ऑनर प्राइस की बात करें तो हाजीपुर में इसका ऑनर प्राइस है 1,18,486 रुपये। और ऐसी टिप्स जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।